everyone. I'm Nandita Chandra. I'm from Chandanagar, Hooghly. I am a very creative person by my nature. Recently, I have completed DEd course from Kavi Guru Path Bhavan, situated in Kolkata. I have also completed my MA and BA in English from the University of Vardhman. I have done my schooling at St. Anthony's High School. My hobbies are like teaching, art and crafting, dancing and cooking. With all of this, my passion is teaching, because while teaching, it seems to me the world where I get back the perpetual youth full of vitality. And my belief is that as much as I would be able to teach, as much as I would be able to learn, while learning is the other name of life. And for my future, if there is something that can build my career, that is only teaching. And as we know, teaching is a very noble and also prestigious profession. So for my future, I only want to become a teacher. So at last, I want to share my experience that is more above 6 years. I am giving private tuition classes for grades up to class 12. Primarily, I teach English, but also side by side, I also teach spoken English. And recently, I have joined scholarstutorial.com site, and there every day I get many students from different regions. And by teaching them, I every day gain a new knowledge and enhance my teaching skill, and also as well as updated my teaching strategies so that I could be able to make all of my students' career very bright and also be able to enlighten their future life as well as in the modern world and modern society. So now I am going to teach you 10 magical sentences, and these sentences which you have to use in a party when you get any unknown person or a stranger in front of you. And you have to think, what do I say or not? Then you can say these 10 magical words. So to learn these sentences, you have to watch my video till the last, till the end. So let's start with these 10 magical sentences. So the first sentence should be like, you suppose tum soch lo ki tum agar ek party mein ho aur tumhare samne achanak se koi aur stranger aa gaye hai to tum kya bologe usse, right? To ये बहुत ही आसान सेंटेंस हो सकते हैं. हमें उसके नाम तो जानना है ना, क्योंकि नाम जाने बिना हम कैसे उसे बातें आगे बढ़ाएंगे, राइट? सो यू हैव टू नो हर नेम और हिज नेम फर्स्ट. सो इंग्लिश में क्या हो सकते हैं ये कि नमस्ते, तुम्हारा नाम क्या है? इंग्लिश में हो सकते हैं हेलो, व्हाट इज योर नेम, और हेलो, मे आई नो योर नेम. सो तुम ये जान गए, और इसके बाद तुम्हें बातें करना है उससे, ओके? और तुम्हारा नाम तुम कुछ बोले, मेरा नाम रीना है, मीना है या प्रिया है. तो नेक्स्ट सेंटेंस क्या हो सकते हैं? तुम अगर पार्टी में हो तो पार्टी के लिए कोई सेंटेंस होना बोलना चाहिए, राइट? तो तुम उसे अगर ये बोलना चाहोगे कि तुम क्या ये पार्टी, तुम्हें क्या ये पार्टी अच्छे लग रहे है, तो ये इंग्लिश में क्या हो सकते है? इट्स वेरी इजी फ्रेंड्स. ये हो गए कि आर यू एंजॉयिंग द पार्टी, Are you enjoying the party? और हम लोगों को या तुम लोगों को एक बात जरूर अपने दिमाग में लाना पसंद करोगे, और जरूर दिमाग में ये बात रखना कि तुम्हारी जो टोन है ना बोलने की, वो बहुत ही अट्रैक्टिव होना चाहिए सामने वाले के, ओके? तुम्हारे सामने जो है उसके सामने बहुत ही अट्रैक्टिव टोन होना चाहिए, ओके? क्योंकि वो उस अट्रैक्टिव टोन से ही उसे लगेगा कि अरे भाई, इससे बात करना चाहिए, इससे मैं बात कर सकती हूँ और ज्यादा देर या नहीं, ओके? तो हमारे सेकंड सेंटेंस हो गए, सेकंड मैजिकल सेंटेंस. अब थर्ड सेंटेंस क्या हो सकते हैं कि तुम्हें उसके कोई एक अट्रैक्टिव चीज पिक करना है. जैसे तुम पार्टी में हो, सोचो अट्रैक्टिव चीज क्या हो सकते हैं. उसके ड्रेस हो सकते हैं, उसके हेयर स्टाइल हो सकते हैं, उसके बोलने के स्टाइल हो सकते हैं, राइट? तो मैं यहाँ पर ड्रेस पिक कर लेती हूँ और ये बोलना चाहूंगी कि वाह, तुम्हारे ड्रेस तो बहुत अच्छे है और इसके कलर भी बहुत सुंदर है, और तुम्हें भी ये पहनकर तुम्हें बहुत ही ज्यादा ब्यूटीफुल लग रहे है, सुंदर लग रहे है. तो हम हिंदी में, इंग्लिश में ही क्या बोलेंगे, राइट? तुम सोचे होंगे, अरे बाबा, अब तक तो बहुत ही छोटे छोटे सेंटेंस था, पर अब ये कितना लॉन्ग सेंटेंस हो गए, हम इसे कैसे बनाएं? तो ये भी बहुत आसान है फ्रेंड्स. लेट्स लिसन टू मी. ओह, योर ड्रेस इज सो ब्यूटीफुल एंड द कलर इज सो ब्राइट एज वेल, इट सूट्स यू सो मच.
मैं फिर से बोलना चाहूंगी ये लाइन, wow, your dress is so beautiful and the color is so beautiful and it suits you so much. Okay, तो हो गए ये आसान ना. तो हमारे थर्ड मैजिकल सेंटेंस के बाद फोर्थ मैजिकल सेंटेंस पे हम आएंगे. तो फोर्थ मैजिकल सेंटेंस क्या हो सकते हैं? ड्रेस के बारे में जानना हो गए, नाम जानना हो गए, पार्टी एंजॉय वो कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं वो भी जानना हो गए हैं, तो आप क्या बचे हुए सकते हैं? अभी तक तुम ये नहीं जान पाए हो कि तुम जिससे बात कर रहे हो वो कौन है जिसके पार्टी में तुम आए हो, राइट? तुम भी पार्टी में आए हो, वो भी पार्टी में आए हैं. अब ये बनता है कि तुम बोलो कि तुम जिसके पार्टी में आए हो तुम कौन हो उसके और वो कौन है. इससे ज्यादा बातचीत तुम्हारी लॉन्ग हो सकते हैं, राइट? तो तुम्हें ये बोलना है कि मैं उसके फ्रेंड हूँ, तुम कौन हो मैं जान सकती हूँ क्या? तो तुम इंग्लिश में ये क्या बोलोगे? आई एम अ फ्रेंड ऑफ राहुल. मे आई नो हु यू आर यू ऑफ हिम? मे आई नो हु आर यू ऑफ हिम? ओके, तो हो गए हमारे ये फोर नंबर सेंटेंस. तो अब हम चलते हैं फिफ्थ नंबर सेंटेंस पर. सो फिफ्थ नंबर सेंटेंस बोलने के लिए हमें जरूर धैर्य देकर बैठना है और जानना है कि हम क्या बोल सकते हैं. अगर तुम पार्टी में आए हो, सोचो, तो तुम्हें और क्या बोलना चाहिए? ड्रेस के बाद, उसके नाम जानने के बाद, वो कौन है पार्टी जो ओनर है उसके, तो तुम्हें ये बोलना है कि ड्रिंक्स के बारे में कुछ बोलना है. मतलब पार्टी या है तो खाना पीना तो बनता है ना, तो ड्रिंक्स तुम पिक कर लो और बोलो कि हिंदी में. अगर ये सोचो ये सेंटेंस इंग्लिश में क्या हो सकते हैं कि मैं तुम्हें कुछ ड्रिंक ऑफर करना चाहती हूँ, चलो हम थोड़ी सी ड्रिंक पीते हैं. ओके, तो हम इंग्लिश में क्या बोलेंगे? मे आई नो व्हाट इज योर फेवरेट ड्रिंक और कैन आई ऑफर यू फॉर अ ड्रिंक. तुम ये भी बोल सकते हो. तो हमारे हो गए ये फिफ्थ नंबर सेंटेंस. अब हम चलते हैं सिक्स्थ नंबर सेंटेंस पर. अब तुम जरूर ड्रिंक पियोगे, ओके, उसके साथ ड्रिंक पियोगे. तो देखते देखते ड्रिंक्स के बाद तुम खाना पीना के लिए बोलोगे. मतलब आज पार्टी की मेनू क्या है तुम्हें पता है? पार्टी की डिश क्या है? तो तुम्हारी फेवरेट डिश क्या है तुम बोल सकते हो. तो ये बहुत आसान है ये सेंटेंस और मैजिकल भी है, राइट? क्योंकि तुम तुम्हारे अननोन पर्सन के साथ बात कर रहे हो, सोचो जरा, वो भी इंग्लिश में. तो तुम उसे ये कहोगे कि व्हाट इज योर फेवरेट डिश और मे आई नो योर फेवरेट डिश. माय फेवरेट डिश इज पुलाव और चिकन. तुम जब किसी के बारे में पूछ रहे हो ना कन्वर्सेशन के लिए, तो तुम्हें तुम्हारे बोलना भी जरूरी होता है, ओके? तो इससे उसके बोलने की जो ख्याल है वो भी बदल जाएगा और वो जरूर बोलेगा, ओके? तो इसके बाद हम नेक्स्ट सेंटेंस पर जाते हैं जो कि है हमारे एट नंबर सेंटेंस. तो हम चलते हैं. तो तुम ऐसे ऐसे तुम्हारे प्रोफेशन में आ सकती हो. तुम खाना पीना के बारे में हो गए तो तुम बोलते मैं ये करता हूँ भाई, तुम क्या हो यार, तो ये बोल सकते हो. तो ये इंग्लिश में क्या बोलोगे? ऑब्वियसली ये बोलोगे आई एम अ दैट और दिस, आई एम अ टीचर और व्हाट अबाउट यू, तुम ये बोल सकते हो. तो हमारे ये सेंटेंस भी हो गए. अब हमारे बचे हुए हैं बस दो ही सेंटेंस, राइट? तो तुम ये बोल सकते हो. अब तो पार्टी खत्म होने को है, तुम्हें घर भी जाना है. तो घर जाने के लिए यहाँ पर एक पॉइंट हम पिक कर सकते हैं, वो क्या हो सकते हैं? यस, उसके घर कहाँ है, राइट? तो तुम ये बोल सकते हो. तो तुम्हारे घर कहाँ है और तुम किसके साथ रहते हो, ये जानने के लिए इंग्लिश में क्या हो सकते हैं? इट्स बहुत इजी है. व्हेयर डू यू स्टे एंड विद हुम यू स्टे, ओके? विद हुम डू यू स्टे और व्हेयर डू यू स्टे. तो ये जानने के बाद आई एम फ्रॉम देयर और हेयर, तुम्हारे जरूर बोलना. उसे अप करने के बाद तुम्हारे जरूर बोलना, ओके? अब नेक्स्ट नंबर नेक्स्ट सेंटेंस तुम ये बोल सकते हो कि उसके साथ ही तुम एक्ट करके ये बोल सकते हो कि आई थिंक द पार्टी इज गोइंग टू बी ओवर, सो कैन वी गो टुगेदर बाय माय कार, ओके? तो वो कुछ ना कुछ तो जरूर बोलेगा. तो ये दोनों सेंटेंस तुम साइड बाय साइड बोल सकते हो. तुम ये बोल सकते हो कि तुम कहाँ रहते हो, तुम मेरे साथ जाना चाहोगे घर, तो चलो मैं तुम्हें ड्रॉप कर देती हूँ, पिक कर देती हूँ. आई थिंक द पार्टी इज गोइंग टू बी ओवर, सो कैन वी गो टुगेदर बाय माय कार, ओके? वो तो कुछ ना कुछ जरूर बोलेगा, यस या नो. तो अल्टीमेटम तुम्हारे दोनों की कन्वर्सेशन में आने चाहिए ना. तो अगर उसके मेमोरी में लॉन्ग टाइम के लिए स्टे करना है, तो ये लास्ट सेंटेंस जो मैं बोलने वाली हूँ, ये तो तुम्हें बहुत ही अच्छे से सुनना पड़ेगा. और मैं आई होप यू विल लाइक इट वेरी मच. सो माय लास्ट एंड लास्ट मैजिकल सेंटेंस शुड बी लाइक एंड इट्स वेरी इंटरेस्टिंग फ्रेंड. ये बस
यहाँ पार्टी पार्टी नहीं, तुम जहां भी जाओगे ना अननोन या नोन पर्सन से बोलोगे तुम्हें ये जरूर बोलना है, ये जरूर याद रखना फ्रेंड्स। ओके, तो हमारा 10 नंबर मैजिकल सेंटेंस शुड लाइक, तुम अगर उसे ये बोलो ये बहुत ही ज्यादा अच्छा मीटिंग था तुम्हारे साथ, बहुत ही अच्छा टाइम में तुम्हारे साथ गुजर चुकी हूँ, मुझे लगता है हम लोग फिर से मिलेंगे एक दिन। तो ये हिंदी में, इंग्लिश में क्या हो सकते हैं? इंग्लिश में ये हो सकते हैं कि शुड बी लाइक, ओके इट वाज अ नाइस मीटिंग विद यू, होप वी विल मीट सून एंड अनदर डे, राइट। तो मैं फिर से बोल रही हूँ 10th नंबर सेंटेंस दैट इज वेरी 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 मैजिकल, नॉट इन द पार्टी टाइम बट ऑल्सो व्हेनेवर यू आर मीटिंग विद सम नोन पर्सन और सम अननोन पर्सन, इट शुड बी लाइक द इम्पॉर्टेंट वन। ओके, so okay it was a nice meeting with you, hope we will meet soon on another day, so here I am going to end my video, I hope you all like my video and listen to me very carefully and I hope it's very helpful to all of you, so bye bye.